आ गए हैं नई इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, जिसमें हम आपको बताएंगे इथरनेट केबल कैसे बनाया है, लैन केबल कैसे बनाया। जैसे कि कभी आपको ऑफिस में या अपने घर पे आपको जैसे कि अपने राउटर से टीवी कनेक्ट करना होता है, या अपने राउटर से आपको अपना लैपटॉप, पीसी, डेस्कटॉप, प्रिंटर कुछ भी कनेक्ट करना होता है, तो उसके लिए लैन केबल की ज़रूरत पड़ती है। तो आप मार्केट में जाते हैं, वहाँ पे पोस्ट 150, 200, 300 वो होती है। तो मैं आपको आज बताने जा रहा हूँ, आप अपने घर पे ही कुछ टूल्स और कुछ इंस्ट्रूमेंट के हेल्प से आप इथरनेट केबल कैसे बना सकते हैं चीपेस्ट प्राइस में। तो सबसे पहले हमें चाहिए क्रिम्पिंग टूल। ये आपको किसी भी इलेक्ट्रॉनिक या इलेक्ट्रिक शॉप पे मिल जाएगा। ये वह मिल जाएगा, ये 120 से 150 के में मिल जाएगा ये प्राइस में। एंड आपको चाहिए इथरनेट केबल। ये कैट 6 केबल है, कैट 5 भी सेम होती है, सेम कोडिंग होती है, सेम प्रोसेस होता है उसको भी पैच केबल बनाने का। और उसमें चाहिए आपको कनेक्टर्स, RJ45 कनेक्टर्स चाहिए उसमें। आई एम सजेस्टिंग टू यू यूज D-Link कनेक्टर, क्योंकि जो लूज कनेक्ट होता है वो रिलायबल नहीं होते हैं, ज़्यादा दिन नहीं चलेंगे, उसके बाद वो इशू करेंगे, करंट डिस्कनेक्ट की इशू होता है अगर वो ठीक से पंच नहीं होता है। तो इसलिए मैं आपको सजेस्ट करूँगा D-Link कनेक्टर यूज़ करिए, ₹2 महंगे मिलेंगे बट। सो लेट्स गो टू द वीडियो। तो ये हमारे पास क्रिम्पिंग टूल हो गया। ये जब आप परचेज करते हैं क्रिम टूल, तो उसके साथ में ये एक्सेसरीज और मिलती है एक, जिससे आप इजीली उसकी पीवीसी कट कर सकते हो, वो भी मैं आपको बताऊंगा अभी। और D-Link हो गया हमारे पास कनेक्टर। तो हमने कैट 6 केबल ले ली है। मैं आपको दोनों तरीके से आपको काट के बताऊंगा, दो तरीके से आप पीवीसी की कट कर सकते हैं। एक ये हो गया, आपको ये प्रेस करना है, इसको अंदर करना है और एक बार घुमाना है, ये आपकी पीवीसी कट गई है। इस तरीके से आपको काटना है। इसकी प्लेट्स लगी हुई हैं यहाँ से, जिसके बीच का एक्स्ट्रा पोर्शन काट देना है। इसको हम बोलते हैं स्टेट कोडिंग, क्योंकि काफ़ी सारी जगह क्रॉस कोडिंग भी होती है, वैसे उसका यूजेस नहीं है। प्रिंटर में मेनली यूज़ होता है क्रॉस कोडिंग। आपको पीसी कनेक्ट करना है, टीवी कनेक्ट करना है, तो उसमें स्टेट कोडिंग का ही यूज़ होता है। लैपटॉप कनेक्ट करना है तो उसमें स्टेट कोडिंग का यूज़ होता है। तो इसमें आपको मैं कलर कोडिंग भी बता रहा हूँ कैसे करना है। तो सबसे पहले इसमें 4 पेयर्स हैं, 4 कलर्स हैं इसमें और उनके पेयर्स हैं। तो मैं आपको बताता हूँ कैसे करना है। तो फर्स्ट सबसे पहले ऑरेंज वाइट, ऑरेंज। उसके बाद सेकंड नंबर पे आएगा ग्रीन वाइट, ब्लू, उसके बाद आएगा ब्लू वाइट, ग्रीन, चॉकलेटी वाइट, चॉकलेटी। सबको कट कर लेना है एक फर्स्ट प्लेट से। ये देखिए कलर कोडिंग है इसकी। ऑरेंज
ऑरेंज वाइट ऑरेंज, ग्रीन वाइट ब्लू, ब्लू वाइट ग्रीन, चॉकलेटी वाइट चॉकलेटी। तो कनेक्टर को हमको इस तरीके से इसमें पुल करना है। इसमें RJ45 का ये बीच वाला इसमें पोर्ट, ये बीच वाला है, तो इसमें प्लग करेंगे। तो दूसरी तरफ भी सेम प्रोसेस है। इस बार हम टूल की हेल्प लेके इसकी PVC कट करते हैं। दूसरी तरफ भी सेम कलर कोडिंग होगी। खोल लेना है इसको सबसे पहले। ऑरेंज वाइट ऑरेंज, थर्ड नंबर पे ग्रीन वाइट, फोर्थ नंबर पे ब्लू, फिफ्थ नंबर पे ब्लू वाइट, सिक्स नंबर पे ग्रीन, सेवन्थ नंबर पे चॉकलेटी वाइट, एट्थ पे चॉकलेटी। सेम कोडिंग यूज़ करनी है जो आपने पहले वाले कनेक्टर पे यूज़ करी है। इसको कट करते हैं। कनेक्टर को ऐसे पकड़ना है और प्लग कर देना है। इसमें सारी पिंस होती हैं जो कि वायर्स की कोर्स में जाके पंच हो जाती हैं। तो ये देखिए हमारी पैच केबल बन चुकी है। तो इसको चेक करते हैं अभी हम अपने लैपटॉप में लगा के कि ये वर्क कर रही है प्रॉपर या नहीं। तो मैं इसको अपने राउटर से कनेक्ट कर ले रहा हूँ और अपने लैपटॉप से। तो देखते हैं कनेक्ट हो गई है। हाँ, ये कनेक्ट हो गई है, कनेक्टेड हो गई है। ये आइकन कनेक्टेड आ रहा है, ठीक है। इथरनेट आपकी कनेक्ट हो चुकी है। स्पीड चेक करते हैं कि वर्क कर रही है प्रॉपर नहीं। तो इसका मतलब आपकी केबल प्रॉपर वर्क कर रही है, क्योंकि हमारे ISP का जो प्लान है वो 80 to 90 Mbps का प्लान है। तो आपकी केबल प्रॉपर वर्क कर रही है। तो दोस्तों, आपको वीडियो कैसी लगी? अगर अच्छी लगी हो तो लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और आपका कोई सा भी क्वेश्चन होता है तो राइट डाउन द कमेंट बॉक्स।